सर्दियाँ हैं और सर्दियों में सबसे मुश्किल चीज़ जो घर में होती है वो किसी छोटे बच्चे का बीमार हो जाना है। इस मौसम में छोटे बच्चों में फ्लू और कफ ये कॉमन चीज़ें हैं और हर घर में जो छोटे बच्चे हैं वो यही कंप्लेन कर रहे होते हैं कि छोटे बच्चे को जो है वो खांसी हो गई है, ठीक नहीं हो रही। खांसी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, उसमें चेस्ट इन्फेक्शन हो सकती है, उसमें कोई वायरल इन्फेक्शन हो सकती है जो मोस्ट ऑफ द टाइम होती है, कोई एलर्जी का प्रॉब्लम हो सकता है, एस्थमा जिसे कहते हैं एस्थमा हो सकता है, और उसके बाद बाद सूरतों में उसे कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकती है। अब एक जो बहुत बड़ी गलती करते हैं वालिदैन जो कि उसके लिए ख़तरनाक भी हो सकती है वो ये है कि हम सेल्फ मेडिकेशन शुरू करते हैं। मैं हमेशा से मेरे भरे पड़े हैं व्लॉग्स यूट्यूब फेसबुक पे कि सेल्फ मेडिकेशन जो है वो सेल्फ डायग्नोसिस से शुरू होती है, और सेल्फ डायग्नोसिस जो है वो हमेशा रॉन्ग होती है क्योंकि यू आर नॉट ए डॉक्टर, आपको नहीं पता कि उसको प्रॉब्लम क्या है। तो एक टिप तो ये है कि सबसे पहले आपने सेल्फ डायग्नोसिस नहीं करनी। उसके बाद ट्रीटमेंट क्या है या घरेलू इलाज क्या है, इस वीडियो में मैं आपको, क्योंकि ट्रीटमेंट बताऊंगा तो फिर मुश्किल हो जाएगी, मैं आपको घरेलू इलाज बताता हूँ। 80 to 90% आपका बच्चा आपके घर में ठीक हो सकता है। कैसे ठीक हो सकता है वो मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, इसको आपने एंड तक देखना है। और अगर इन सूरतों में ठीक नहीं होता तो फिर क्या ट्रीटमेंट है, फिर मैं वो आपको बताता हूँ। अच्छा, सबसे पहले तो आपने देखना है कि वो जो खांसी कर रहा है वो प्रोडक्टिव कफ है या खुश्क खांसी है, यानी कि उसके गले में इरिटेशन हो रही है या उसको बलगम आ रही है। तो ये आपने चेक करना है। दूसरा, आप उसके चेस्ट पे, उसकी बैक साइड पे कान लगा के भी सुन सकते हैं कि चेस्ट साउंड जो है वो वियर्ड तो नहीं हो रही। अच्छा, अब घर में आपने क्या करना है, अगर आपके बच्चे को खांसी हो गई है तो मैंने आपको जिस तरह पहले बताया है कि अक्सर औकात वो ऐसे ही होता है कि कोई वायरल इन्फेक्शन होती है या कोई अस्थमा का अटैक होता है, एलर्जी होती है, कोई ऐसा प्रॉब्लम होता है जिसमें एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती। हमारे वालिदैन, पेरेंट्स, माँ बाप घरों में बच्चों के साथ सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि जैसे किसी को कफ हुई उन्होंने उठा के एंटीबायोटिक सिरप दे दिया जो कि उन्हें और ख़राब कर देता है, और डेफिनेटली उनके अपने साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। तो सबसे पहले तो आपने एंटीबायोटिक सिरप नहीं देने, बल्कि कोई भी मेडिसिन नहीं देनी। तो आप घर में कर क्या सकते हैं, घर में आप अपने बच्चे की खांसी ठीक करने के लिए और उसे ट्रीट करने के लिए कर क्या सकते हैं। सबसे पहले तो एक बात जहन में रखिए कि जिस बच्चे को खांसी हो रही है उसकी हाइड्रेशन बेहतर कर दें। उसका जो पानी है, जो जूसेस हैं, जो आप घर में उसे खुराक दे रहे हैं वो बेहतर कर दें, उसकी डाइट बेहतर कर दें, उसमें हाइड्रेशन भी बेहतर करें, उसमें उसे एग्स वगैरह दें, उसमें उसे जो है अगर बच्चा बड़ा है खाने पीने के काबिल है तो उसमें उसे आप नट्स दे सकते हैं, उसमें आपको ड्राई फ्रूट्स दे सकते हैं, मौसमी फल वैसे दे सकते हैं। तो हाइड्रेशन और डाइट बेहतर करने से बच्चे की तबीयत में फ़र्क आएगा। दूसरे नंबर पे क्या है, दूसरे नंबर पे ये है कि हमारे घरों में चूँकि सर्दियों में एक ह्यूमिड वेदर होता है, खुश्की होती है हवा में क्योंकि हीटर्स चल रहे होते हैं, ऐसी चीज़ें हम यूज़ कर रहे होते हैं, तो हमारे कमरों की, हमारे घर की हवा खुश्क हो चुकी होती है। तो कोशिश करें, अगर बाहर का माहौल साफ़ है, जैसे आजकल स्मॉग ने तंग किया हुआ है, इस किस्म का माहौल नहीं है, तो थोड़ी देर में घर में फ्रेश एयर आने दें। घर में फ्रेश एयर आएगी, एयर ही होगा, दरवाजे खिड़कियाँ रोशनदान खोलेंगे तो वो जो खुश्क हवा है, वो जो आपके बच्चे को इफेक्ट कर रही है, वो कुछ देर के लिए घर की आबो हवा फ्रेश होगी तो बेहतर हो जाएगा। अगर बहुत सर्दियां हैं और आप घर के दरवाजे नहीं खोल सकते तो फिर एक मैं आपको टिप देता हूँ, क्योंकि हमारे घरों में हीटर्स वगैरह चलते हैं। पहले तो बिजली वाले हीटर होते थे, उनके लिए तो आसान था कि उनके ऊपर पानी का एक देगचा रख दें तो वो जो भाप बनती रहेगी तो वो एक एक तरह से वो आपके जो एयरवेज हैं उनको साफ करती रहेगी। आजकल इसके मॉडर्न सोल्यूशन आ गए हैं, एक एयर प्योरीफायर मिलता है, वो ले लीजिए। मेरा पूरा एक व्लॉग पड़ा है कि आप सोते हुए अपनी खांसी कैसे ठीक कर सकते हैं, उसमें मैंने ये पूरा तरीकाकार बताया है कि किस तरह एयर प्योरीफायर में क्या डालना है, नॉर्मल स्लाइन किस तरह करनी है, सादा पानी भी डाल सकते हैं, मुख्तलिफ तरीके हैं, वो आप पूरा व्लॉग मेरा देख सकते हैं। तो वो आपके जो कमरे की आबो हवा होगी उस एयर प्योरीफायर को रात को आप चला देंगे 2-3 घंटे के लिए, तो बाज़ार से बड़े मॉडर्न मॉडर्न से मिल जाते हैं, तो वो आपका जो है आपके एयरवेज जो है, जो खुश्की है, जो एलर्जी है वो ठीक हो जाएगी। तीसरा नंबर ये है कि अगर वो खांसी किसी एलर्जी की वजह से है तो उसमें आपने कुछ भी नहीं करना होता, सिंपल बच्चे को कोई एंटी एलर्जी सिरप देना होता है और उसके साथ साथ कोई कफ सिरप दे दें जिसका सूथिंग इफेक्ट हो, जो गले को सूथ करे जाके, जो गले की इरिटेशन को कम करे। और कफ सिरप इतना ही करता है, इससे ज़्यादा नहीं करता। खांसी के सिरप उडेल उडेल के अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा या घर में कोई खांसी का पेशेंट सही हो तो ऐसा नहीं होता। इस पे भी मैंने पूरा एक ब्लॉग कर रखा है कि खांसी का सिरप खांसी ठीक नहीं करता। तो एंटी एलर्जी सिरप के साथ आपका सिरप दे सकते हैं सिर्फ सूथिंग के लिए, ये कर लें। फिर एक और चीज़ है हनी। आपने सुना होगा कि बड़े बूढ़े जो थे, बुजुर्ग जो थे, वो बच्चों को हनी दिया करते थे, शहद दिया करते थे खांसी में। तो ये बात सही है, हनी जो है खांसी में, शहद जो है उसका इफेक्ट होता है और वो बेहतर करती है, सूदिंग इफेक्ट भी देती है, इरिटेशन को भी कम करती है। तो हनी दे सकते हैं, लेकिन ये याद रखिएगा कि 1-1.5 साल से कम उम्र का बच्चा हो तो उसको ना दीजिएगा। अगर 1 या 1.5 या 2 साल है या उससे ज़्यादा है
तो उसको आप हनी ज़रूर दे सकते हैं और वो उससे ठीक भी होगा। फिर क्या करना होता है, अगर आपका बच्चा इन चीज़ों से ठीक नहीं हो रहा तो आप उसे घर में निबुलाइज करवा सकते हैं। निबुलाइज किस चीज़ के साथ करना है, सिर्फ नॉर्मल सलाइन के साथ भी निबुलाइज करवा सकते हैं ताकि उसके एयरवेज ठीक हो। वैसे हम जब हमारे पास आते हैं, कोई अस्थमा का पेशेंट है, एलर्जी के साथ है, एलर्जिक कफ है, तो हम उसको एटम, क्लैनेल, इन इंजेक्शन के साथ भी करवाते हैं। ये आप अपने डॉक्टर के मशवरे के साथ ये घर में ही कर सकते हैं, आपको डॉक्टर पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी फैमिली में आपका कोई फैमिली डॉक्टर है या आपका कोई दोस्त है तो उससे पूछ के बच्चे की एज, वेट और अलामतें बता के आप इंजेक्शन, एटम है, क्लैनेल है या ये नॉर्मल सलाइन है, इनके साथ आप उसको नेबुलाइज भी कर सकते हैं। और उसके बाद भी अगर आपके बच्चे की कफ ठीक नहीं हो रही, आपने ये सारे टोटके कर लिए, हाइड्रेशन भी बेहतर कर ली, डाइट भी बेहतर कर ली, उसे नेबुलाइज भी करवा दिया, उसे स्टीम भी दे दी, घर में कोई एयर प्योरीफायर भी लगा दिया, और उसके बावजूद भी अगर आपका एंटी एलर्जी सिरप भी दे दिया, कफ सिरप भी दे दिया, और अगर आपका बच्चा ठीक नहीं हो रहा तो फिर आपको एंटीबायोटिक फिर भी नहीं देना। आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना, हो सकता है उसे फिर भी एंटीबायोटिक की ज़रूरत ना हो। अगर उसको एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़ी तो आपका डॉक्टर दे देगा। वैसे 80 to 90% सिचुएशंस में आपके बेबी को, आपके बच्चे को एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती। तो ये वो चीज़ें थी जो आप अपने घर में कर सकते हैं, और अगर इसके बावजूद बच्चा ठीक नहीं होता तो फिर आपको अपने डॉक्टर से रजू लाजमी करना चाहिए। थैंक यू वेरी मच।